हाय फ्रेंड्स, आज एक क्यूट से गाल ने लाया है एक नया स्नैक्स पैकेट। आप लोग तो सब ब्यूटी पार्लर गए होंगे। ये है ब्यूटी पार्लर वाला नमकीन। इसमें बहुत सारा ज्वेलरी और कॉस्मेटिक का फोटो दिया हुआ है। चलो फ्रेंड्स, देर ना करके देखते हैं इसके अंदर क्या है। ओपन करने से पहले जो मेरा क्यूट और स्वीट दोस्त है, वीडियो को लाइक कर दे, चैनल को सब्सक्राइब कर दे। चलो फ्रेंड्स, देर ना करके इसको ओपन करते हैं और देखते हैं इसके अंदर क्या निकलता है। वाओ, इसके अंदर तो हेयर क्लिप निकला है दोस्त।